अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी, ये चेक करें लमडोरें हमारी लगी हुई हैं आज मंगला डैम के किनारे डडियाल साइड। ये चेक करें और व्यू भी चेक करें, कितना प्यारा पानी है। ऊपर बारिश वाला मौसम भी चेक करें। और बाकी जो है ना हमारे पार्टनर शिकारी वो बैठे हुए हैं, वो भी चेक करें। रात को हमने इधर कैंपिंग की थी और ये हमारे 2 बाइक हैं और एक गाड़ी भी साथ लाए थे। और बाकी वो चेक कर रहे हैं। सुबह सुबह लोग कश्ती में चेक कर रहे हैं जाल वगैरह जो रात को लगाते होते हैं। वेदर बहुत प्यारा है और हल्की हल्की जो है ना अभी चाल भी हो रही है। शायद चाल हो तो मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा। ये चेक करें, दोनों जो है ना लमडोरों पे ये देखें, हल्की हल्की चाल हो रही है। लेकिन ये है कि अगर जब भी कोई डरना हिट होता है तो इंशाल्लाह आपको अपडेट देंगे साथ साथ जो है ना। बाकी अभी जो है ना नज़ारे जो है ना वो एंजॉय करें। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे नज़ारे हैं जो है ना। और